चिड़िया की कहानी। ऊंचे ऊंचे पहाड़ों की गोद में एक छोटी सी चिड़िया रहती थी। उन पहाड़ों का नाम था हिमालय। चारों तरफ बर्फ से ढकी चोटियां, हरे भरे देवदार के पेड़ और ठंडी ठंडी हवा बहती रहती थी। उस चिड़िया का नाम था चिन्नी। चिन्नी बहुत मेहनती और बहादुर थी। वो हर सुबह सूरज निकलते ही अपने छोटे से घोंसले से बाहर उड़ जाती और अपने लिए दाने तलाश करती। पहाड़ों पर दाने ढूंढना आसान नहीं था, क्योंकि कभी तेज हवा चलती तो कभी ठंडी बर्फ गिरने लगती। एक दिन अचानक बहुत तेज तूफान